क्या तुमने सोचा दुनिया में जितने भी प्लेन हैं वो बिना फ्यूल के आराम से उड़ सकते हैं? सोलर इम्पेस्टो दुनिया का पहला ऐसा प्लेन है जो बिना फ्यूल के भी आराम से उड़ सकता है। इसने लगभग 40,000 किलोमीटर का डिस्टेंस आराम से कवर किया, क्योंकि इसके पंख का डिजाइन 232 फीट का होता है जो कि बहुत बड़ा है, और इसका वजन 2300 किलोग्राम का होता है, क्योंकि इसकी बॉडी कार्बन फाइबर से बनी होती है जो कि इसे बहुत हल्का बनाती है। इसके पंख में 17,248 वोल्ट का सोलर सेल लगा होता है जो इसके चारों मोटर को पावर देता है, और इसलिए ये आराम से हवा में बिना फ्यूल के भी उड़ सकता है।